विद अनदर चैलेंज। और आज का जो चैलेंज होने वाला है वो है सैंडविच चैलेंज। जीतेगा उसको मिलेगा ये स्ट्रॉबेरी शेक। ओ सॉरी, हारेगा उसको पूरा ये नींबू खाना पड़ेगा, ठीक है गाइस? हार चुकी है, लई जीत चुका है और मैं हूँ सेकंड। ये देखो गाइस, अब नींबू खाना है। इसमें कोई भी इतना बिना खाता है। ये हर बार हारती है गाइस, इसलिए मजा आ रहा है हमको। Oh my God, ये बहुत ही ज्यादा करता है। Heaven, straight to heaven. गाइस देखो कितना यम्मी है ना यार, सच में मैं सॉरी गाइस, इसको बिल्कुल भी नहीं मिला चाहिए। हर बार हारती है, हर बार यार। मेरा थोड़ा सा बच गया था बस। हमारा आज का व्लॉग खत्म होता है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग अस। और गाइज आप लोगों ने हम लोगों को इतना ज़्यादा सपोर्ट दिया है और साथ में आप लोग हमारे जो व्लॉग्स हैं वो इतने अच्छे से देख रहे हो। सो थैंक यू सो मच फॉर ऑल ऑफ दैट। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। थैंक यू, बाय।